मुझे लगता है मैंने ये कार पहले भी कहीं देखा हुआ है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये उन राक्षसों में एक है जिसको मैं पहले से ही जानता हूँ। हा हा हा, मछली के आने के इंतजार से मुझे भूख लगने लगती है। तुम्हें भी? अगर हम दोनों जाएं तो इस मछली को देखने वाला कोई नहीं है। तुम चाहते हो मैं तुम्हारे लिए खाना लाऊं? ये सब मुझ पे छोड़ दो, तुम्हें क्या खाना है? तो ये सच है, ये वही है। लानत है, मुझे उसको दोबारा देखने की उम्मीद थी। तो उसे कौन हरा सकता है? साथ वो कोई है? क्या तुम अपनी जिंदगी से बोर हो चुके हो? यहाँ के सारे इंसान बिना किसी निशान के यहाँ से खत्म हो जाएंगे।